सफोकेशन प्रॉब्लम होगा। दूसरा चीज़ आप लोग को क्या होगा, ब्रीथ, सांस लेना प्रॉब्लम होगा। दूसरा चीज़ क्या होगा, चक्कर आएगा और आप लोग का ओट जो है लिप्स पूरी तरह से काला पड़ेगा। तो आई डोंट थिंक है, डॉटेड लाइन को नीचे करना है, इंस्ट्रक्शन पूरा नीचे दिया गया है, ठीक है। ये प्रेस करना है शॉर्ट। नॉर्मल एटमॉस्फेयर में हम लोग कैसे ब्रीथ कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं ना, क्या कर रहे हैं, इस तरह से ब्रीथ करना है। एक गाड़ी में ये मैंडेट किया गया, लेकिन हमारे ड्राइवर्स लोग ने, भाई लोग ने क्यों नहीं किया हमें पता नहीं है, उनको क्यों नहीं पता है वो मुझे पता नहीं है। और कर आज कुछ कहाँ गए?
ना